सिंप्लीफिकेशन का एक प्यारा क्वेश्चन कि 25 डिवाइड 5 है तो वैल्यू हो गई ये 5 और 5 में 5 का डिवाइड किया वैल्यू 1। यहाँ से 9 में 7 का 27 में 9 का डिवाइड किया 3 और 3 को 5 से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया 15 माइनस ये हो गया 6 और मल्टीप्लाई 3/2 और 2 से तो ये चला गया 6 तो ये हो गया 9 और 16 में से अगर 9 गया 16 में से अगर 9 गया तो आंसर आपका कितना